لرجل من قلبين في جوف وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا لِيَسْأَلَ الصَّادِقِينَ عَنْ صِدْقِهِمْ وَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إنا بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبسوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان الله عهد الله مسؤولا صدق الله العلي العظيم سورة أحزاب یہ قرآن مجید کا 33 نمبر کا سورہ ہے اور یہ مدینے میں نازل ہوا اور اس کی 73 آیتیں ہیں. ان 73 آیتوں میں سے ہم نے 15 آیتوں کی تلاوت کی ہے. ارشاد ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے, اے پیغمبر خدا سے ڈرتے رہیے اور خبردار کافروں اور منافقوں کی اطاعت نہ کیجیے گا, یقیناً اللہ ہر شے کا جاننے والا اور صاحب حکمت ہے. اب یہاں کے اوپر ہو سکتا ہے کہ شاید کسی کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو کہ نبی سے کہا جا رہا ہے کہ دیکھو کفار اور منافقین کی اطاعت نہ کرنا, تو کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اطاعت کر سکتے ہیں, یعنی ان کا کہنا مان سکتے ہیں کفار اور منافقین کا؟ تو یہاں کے اوپر ایک فٹ نوٹ ہے کہ نبی کے لیے یہ احکام مسئلے کی سنگینی کی طرف اشارہ کرتے ہیں, کہ یعنی یہ جو مسائل بیان ہوئے ہیں یا جو خود دین اور شریعت کا مسئلہ تھا, یہ اتنا اہم تھا
کی اس سلسلے میں خود پیغمبر سے ایک طریقے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ دیکھو یعنی ان کی پرواہ نہ کرنا کفار و منافقین کی، یہ کچھ بھی کہیں یا کچھ بھی کریں لیکن ان کی پرواہ نہ کرنا، ورنہ ان سے اطاعت کا مطالبہ بیکار ہے، وہ نبی ہیں اور نبی کفار و مشرکین کی اطاعت نہیں کر سکتا، وہ تو صرف وحی الہی کا پابند ہوتا ہے، جو اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے اور جو اس کا حکم ہوتا ہے، نبی اور رسول اسی کے حکم کا تابع ہوتا ہے، اور جو کچھ آپ کے پروردگار کی طرف سے وحی کی جاتی ہے اسی کا آپ اتباع کیجئے، دیکھیں دوسری آیت میں آئی گیا، اور اسی کی پیروی کرتے رہیں کہ اللہ تم لوگوں کے اعمال سے خوب باخبر ہے، اور اپنے خدا پر اعتماد کیجئے گا کہ وہ نگرانی کے لیے بہت کافی ہے، اور اللہ سے کسی مرد کے سینے میں اور اللہ نے کسی مرد کے سینے میں دو دل نہیں قرار دیے ہیں، دل سب کے یہاں ایک ہی ہے، اللہ نے کسی مرد کے سینے میں دو دل نہیں قرار دیے ہیں، اور تمہاری وہ بیویاں جن سے تم زہار کرتے ہو انہیں تمہاری واقعی ماں نہیں قرار دیا ہے، اور نہ تمہاری منہ بولی اولاد کو اولاد قرار دیا ہے، یہ سب تمہاری زبانی باتیں ہیں، اور اللہ تو صرف حق کی بات کہتا ہے اور سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتا ہے۔ اس سلسلے میں کیونکہ یہ آیت میں دو تین چیزیں ایسی ہیں جو شاید آپ کے ذہن میں سوال پیدا کر رہی ہوں کہ ایک تو یہ دو دل کا مطلب کیا ہے، دوسرے یہ زہار کسے کہتے ہیں کہ بیویاں تمہاری ماں نہیں ہیں، تو یہ کیا مطلب ہے اس کا، بیوی بیوی ہوتی ہے، ماں ماں ہوتی ہے۔ دنیا کی تمام مکاریوں اور سیاسی چالوں کا واحد جواب یہ آیت کریمہ ہے جو ابھی یہاں پر جس کی تلاوت کی گئی کہ اللہ نے کسی مرد کے سینے میں دو دل نہیں رکھے، کہ اللہ نے کسی مرد یا عورت کے پہلو میں دو دل نہیں بنائے ہیں کہ ایک سے مذہب اختیار کرے اور ایک سے مذہب کے خلاف سیاسی اور دنیاداری کے نظریات اپنائے، یا ایک دل سے ایک مذہب کو قبول کرے اور دوسرے دل سے دوسرے مذہب کو اختیار کر لے، یا ایک دل سے دینداری ظاہر کرے اور دوسرے دل سے بے دینی کا اظہار کرے۔ یہ قرآن کریم کا واضح فیصلہ ہے کہ انسان دو متضاد یعنی ٹکرانے والے خیالات کا حامل نہیں ہو سکتا، اسے ایک ہی راستہ اختیار کرنا ہے، یا تو بہکے ہو تو بہک جاؤ، اور اگر ہدایت پہ آئے ہو تو ہدایت پہ آ جاؤ، منافقت نہیں کہ آئے ادھر بھی اور ادھر بھی۔ ایک شخص نے امیر المومنین سے عرض کی کہ میں آپ کو بھی دوست رکھتا ہوں اور معاویہ کو بھی، اس نے کہا کہ میں آپ سے بھی محبت کرتا ہوں اور معاویہ سے بھی، تو آپ نے فرمایا کہ تو کانا ہے، تو کانا ہے، یا تو بالکل اندھا ہو جا یا دونوں آنکھیں کھول لے۔ سمجھے نہیں سمجھے آپ لوگ؟ اس نے کہا کہ میں آپ سے بھی محبت کرتا ہوں اور معاویہ سے بھی محبت کرتا ہوں، تو مولا نے کہا کہ تو کانا ہے، یا تو بالکل اندھا ہو جا اور یا پھر دونوں آنکھیں کھول، یعنی یا تو اسی سے محبت کر یا مجھ سے محبت کر، یہ دونوں ایک دل میں رہ ہی نہیں سکتی کہ معاویہ کی بھی محبت ہو اور علی کی بھی محبت ہو۔ محبت امام کا دعویٰ کرنے کے بعد احکام امام سے انحراف کرنے والے یا حق امام کے کھا جانے والے در حقیقت اسی کانے پن کا شکار ہیں اور انہیں مکمل بینائی نصیب نہیں ہے۔ اب یہ جو زہار والا مسئلہ ہے کہ جو یہاں پر دو دل نہیں اور تمہاری وہ بیویاں جن سے تم زہار کرتے ہو، زہار کیا چیز ہے؟
یہ زہار ایک حکم ہے شریعت کا، اگر کوئی شخص اپنی زوجہ کو ماں کی طرف نسبت دے، مثلا اس کے جسم کو کہے، اس کی کمر کو کہے کہ یہ میری ماں جیسی ہے، تو وہ عورت اس پہ کیا ہو جاتی ہے؟ حرام ہو جاتی ہے. جی، تو وہ اس پہ حرام ہو جاتی ہے، اور اس کے لیے کفارہ ہے، اور پھر وہ کفارے کے بعد پھر وہ جائز ہو جاتی ہے. تو بہرحال زہار کرنے سے، اس یہاں کے اوپر یہی حکم ہے یہاں کے اوپر، کہ بہرحال اس میں گنجائش ہے. بیویاں جن سے تم زہار کرتے ہو انہیں تمہاری واقعی ماں نہیں قرار دیا ہے، اور نہ تمہاری منہ بولی اولاد کو اولاد قرار دیا ہے، یہ سب تمہاری زبانی باتیں ہیں، اور اللہ تو صرف حق کی بات کہتا ہے اور سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتا ہے. ان بچوں کو ان کے باپ کے نام سے پکارو کہ یہی خدا کی نظر میں انصاف سے قریب ہے، اور اگر ان کے باپ کو نہیں جانتے ہو تو یہ دین میں تمہارے بھائی اور دوست ہیں، اور تمہارے لیے اس بات میں کوئی حرج نہیں ہے کہ جو تم سے غلطی ہو گئی ہے، البتہ تم اس بات کے ضرور ذمہ دار ہو جو تمہارے دلوں نے قصدن یعنی جان بوجھ کر انجام دیا ہے، اور اللہ بہت بخشنے والا اور مہربان ہے. بے شک نبی تمام مومنین سے ان کے نفس کی بنسبت زیادہ اولا ہیں. غدیر کے میدان میں رسول اللہ نے کیا کہا تھا؟ کیا میں تمہارے نفسوں پر تم سے زیادہ اختیار نہیں رکھتا ہوں؟ اور سب نے کیا کہا تھا؟ ہاں، آپ ہمارے نفسوں کے اوپر ہم سے زیادہ اختیار رکھتے ہیں. یہی قرآن کہہ رہا ہے، سورہ احزاب کی آیت ہے کہ بے شک نبی تمام مومنین سے ان کے نفس کی بنسبت ان کے اوپر زیادہ حق رکھتے ہیں، اور ان کی بیویاں ان سب کی مائیں ہیں. کس کی؟ رسول اللہ کی. وہ سب مومنین کی کیا ہیں؟ مائیں ہیں، امہات المومنین. اور مومنین و مہاجرین میں سے قرابت دار ایک دوسرے سے زیادہ اولویت اور قربت رکھتے ہیں، مگر یہ کہ تم اپنے دوستوں کے ساتھ نیک برتاؤ کرنا چاہو تو کوئی بات نہیں ہے. یہ بات کتاب خدا میں لکھی ہوئی موجود ہے. اور اس وقت کو یاد کیجئے جب ہم نے تمام انبیاء سے اور بالخصوص آپ سے اور نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ ابن مریم سے عہد لیا، اور سب سے بہت سخت قسم کا عہد لیا تاکہ صادقین سے ان کی صداقت تبلیغ کے بارے میں سوال کیا جائے، اور خدا نے کافروں کے لیے بڑا دردناک عذاب مہیا کر رکھا ہے. جتنے بھی انبیاء مرسلین، اگرچہ ہر انسان سے اللہ نے عہد لیا ہے، ایسے ہی انبیاء سے بھی عہد لیا ہے. انسانوں سے کیا عہد لیا؟ سورہ یاسین میں پڑھتے ہیں. کیا عہد لیا انسانوں سے ہے؟ کسی کو یاد؟ الم آہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان، اے آدم کی اولاد، تم وعدہ کر چکے ہو، تم عہد کر چکے ہو کہ شیطان کی پوجا نہیں کرو گے. یہ وعدہ اللہ یاد دلا رہا ہے کہاں؟ سورہ یاسین میں. تو سب نے عہد کیا ہے، ایسے ہی اللہ نے کچھ وعدے انبیاء سے لیے ہیں، مرسلین سے لیے ہیں، ائمہ طاہرین سے لیے ہیں، کیونکہ تبلیغ کی راہ بڑی مشکل تھی، لہذا اللہ نے پہلے ان سے عہد لیا کہ دیکھو پہلے عہد لو کہ واقعی تم اس راہ میں ڈٹے رہو گے، اور انہوں نے اس کو قبول کیا کہ ہاں ہم اس راہ میں ان سختیوں اور تکلیفوں کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں اور ہم ڈٹے رہیں گے. تاکہ صادقین سے ان کی صداقت تبلیغ کے بارے میں سوال کیا جائے کہ ہاں تم نے جو کچھ وعدہ کیا تھا ویسے ہی تم نے پہنچایا اور اپنے موقف میں تم قائم رہے. ایمان والوں، اس وقت اللہ کی نعمت کو یاد کرو
जब कुफ्र के लश्कर तुम्हारे सामने आ गए और हमने उनके खिलाफ तुम्हारी मदद के लिए तेज हवा और लश्कर भेज दिए जिनको तुमने देखा भी नहीं था, और अल्लाह तुम्हारे आमाल को खूब देखने वाला है। यह आयत एक जंग की तरफ इशारा है। वो कौन सी जंग है जिस जंग की तरफ इशारा अल्लाह कर रहा है कि ईमान वालों उस वक्त को याद करोगे जब अल्लाह ने, जब ये कुफार के लश्कर तुम्हारे मुकाबले में आ गए थे और उनसे मुकाबले के लिए अल्लाह ने तुम्हारी मदद की और तेज हवाएं चला दी और उनके दिलों में डर और खौफ पैदा कर दिया। कौन सी जंग हो सकती है? जंगे खंदक। अगरचे बद्र में भी मदद आई है, लेकिन यहां के ऊपर जो अहजाब है, ये सूरह अहजाब का नाम अहजाब क्यों पड़ा? क्योंकि खंदक का नाम अहजाब है। जंगे खंदक को क्या बोलते हैं? जंगे अहजाब। जंगे अहजाब क्यों कहते हैं इसे? जंगे अहजाब इसलिए कहते हैं कि हिज्ब कहते हैं गरोह को, लश्कर, और अहजाब यानी बहुत से लश्कर। क्योंकि जंगे खंदक के मौके पर कुफार और मुशरिकीन के जितने लश्कर थे सब आ गए थे लश्कर इस्लाम के मुकाबले में, पैगंबर इस्लाम के मुकाबले में। लिहाजा इस वजह से इसको क्या कहा जाता है? अहजाब। तो इसी जंगे अहजाब के मौके पर कि जब कुफार और मुशरिकीन के तमाम लश्कर इस्लाम के मुकाबले में थे, अल्लाह कह रहा है कि ईमान वालों उस वक्त को याद करो, उस वक्त अल्लाह की नेमत को याद करो कि जब सारे लश्कर तुम्हारे मुकाबले में थे और तुम मुसलमानों में से कोई जाने के लिए तैयार नहीं हो रहा था, और उससे मुकाबले के लिए उस मौके पर उनके खिलाफ हमने तुम्हारी मदद के लिए तेज हवाएं चला दी और लश्कर भेज दिए जिनको तुमने न देखा, तुमने देखा भी नहीं, और अल्लाह तुम्हारे आमाल को खूब देखने वाला है। उस वक्त जब कुफार तुम्हारे ऊपर की तरफ से और नीचे की सिमत से आ गए, चारों तरफ से उन्होंने तुमको घेर लिया और दहशत से निगाहें खीरा करने लगी, कुफार और मुशरिकीन के डर से खौफ से मुसलमान सहम गए, उनकी आंखें खीरा करने लगी, चकाचौंध होने लगी और कलेजे मुंह को आने लगे। ये कुरान कह रहा है, मुसलमानों की हालत बयान कर रहा है, और कलेजे मुंह को आने लगे और तुम खुदा के बारे में तरह तरह के ख्यालात मुब्तला हो गए कि अब क्या होगा, अगर हज सच था तो ऐसा क्यों नहीं हुआ, वैसा क्यों नहीं हुआ। उस वक्त मोमिनीन का बाकायदा इम्तिहान लिया गया खंदक के मौके पर। उस वक्त मोमिनीन का बाकायदा इम्तिहान लिया गया और इन्हें शदीद किस्म के झटके दिए गए। किसको? मोमिनीन को। हीरा पत्थर ही तो है, हीरा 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 क्या है? पत्थर है, लेकिन हीरा कब बनता है? जब घिसा जाता है, और जितनी घिसाई होती है उतने चमक पैदा होती है। अल्लाह ने कहा तुमने वादा तो किया है, इकरार तो कर लिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, लेकिन अभी घिसना बाकी है, देखे तुम्हारे चमक है कि नहीं है। तो चमक लाने के लिए मोमिनीन को अल्लाह घिसता है और इनकी आजमाइश और इम्तिहान करता है कि देखें कितने पत्थर हैं और कितने हीरे हैं, और पत्थरों को अलग कर देता है और हीरों को अलग कर देता है। जंगे खंदक के मौके के ऊपर जो पत्थर थे वो अलग हो गए, पता चल गया कि ये कुछ नहीं है, पत्थर हैं, और जो हीरे थे वो हीरे रह गए। उस वक्त मोमिनीन का बाकायदा इम्तिहान लिया गया और उन्हें शदीद किस्म के झटके दिए गए। और जब मुनाफिकीन और जिनके दिलों में मर्द था ये कह रहे थे कि खुदा और रसूल ने हमसे सिर्फ धोखा देने वाला वादा किया है कि हां चलो नुसरत हमारी होगी, फतह हमारी होगी, अल्लाह की तरफ से मदद आएगी,
और देखो ये चारों तरफ से लश्कर आ गए, ना कोई मदद आई ना कोई फतह हुई और हमारी जान खतरे में पड़ गई और अल्लाह के रसूल ने हमको धोखा दिया। और जब उनके एक गरोह ने कह दिया कि मदीने वालों अब यहां ठिकाना नहीं है लिहाजा भाग चलो, और उनमें से एक गरोह नबी से इजाजत मांग रहा था कि हमारे घर खाली पड़े हुए हैं, हालांकि वो घर खाली नहीं थे बल्कि ये लोग सिर्फ भागने का इरादा कर रहे थे, हालांकि अगर उन पर चारों तरफ से लश्कर दाखिल कर दिए जाते और फिर उनसे फितने का सवाल किया जाता तो फौरन हाजिर हो जाते और थोड़ी देर से ज्यादा ना ठहरते। और इन लोगों ने अल्लाह से यकीनी अहद किया था कि हरगिज पीठ नहीं फिराएंगे, और अल्लाह के अहद के बारे में बहरहाल सवाल किया जाएगा कि तुमने जो अल्लाह से वादा किया था तुमने उस वादे को किस हद तक पूरा किया। ये 15 आयतें आज आपकी खिदमत में पेश की हैं जिसमें जंगे खंदक का थोड़ा सा वाकया भी शामिल हुआ और बाकी अल्लाह की तरफ से जो मदद आई है और मोमिनीन को सुकून हासिल हुआ है ये इंशाअल्लाह आने वाले हफ्ते में आपकी खिदमत में बयान होगा। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبي الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال يوسف لأبيه يا أبتي إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين। عزیزان گرامی پچھلے اتوار کو آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ اللہ کن لوگوں سے زیادہ غضبناک ہوتا ہے، اس میں کچھ مثالیں پیش کی تھیں کہ جو بازار میں سب سے پہلے داخل ہوتا ہے اور سب سے آخر میں نکلتا ہے، اسی طریقے سے اللہ اس سے سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے جو مسجد میں سب سے پہلے داخل ہوتا ہے اور سب سے آخر میں نکلتا ہے، اسی طریقے سے لمبی آرزوئیں رکھنے والا بد عمل، عمل تو اچھا نہیں ہے لیکن آرزوئیں ان کی بہت لمبی لمبی ہیں، ہم کو یہ کرنا ہے ہم کو یہ کرنا ہے ہم کو یہ کرنا ہے، اسی طریقے سے بخیل جو بہت کنجوس ہے اللہ کی راہ میں مولا کی راہ میں نیک راہ میں کچھ نہیں خرچ کرنے والا ہے، بد اخلاق زبان سے کیا نکل جائے کچھ نہیں سوچنا ہے اس کا کیا اثر پڑے گا کچھ اسے سوچنا نہیں ہے، بس سوچتا ہے کیا کہہ دیں کہ سامنے والا تڑپنے لگے۔ یہ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کی تھیں۔ آج ایک بہت سامنے کی چیز عرض کرنی ہے، وہ ہے خواب، سپنا۔ یہ آدمی خواب دیکھتا ہے کہ نہیں دیکھتا ہے؟ کبھی زندگی میں اتفاق پڑا خواب دیکھنے کا؟ یہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ انسان سوتے وقت خواب دیکھتا ہے۔ اس کے لیے دیکھیں سورہ یوسف میں خواب کا ذکر کیا اور نبی خدا کے خواب کا ذکر کیا، اللہ نے جناب یوسف نے خواب دیکھا کہ اے بابا جان میں خواب دیکھ رہا ہوں کہ مجھے 11 ستارے سجدہ کر رہے ہیں اور سورج بھی اور چاند بھی، یہ سب مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔
मुराद वही उनके भाई, वो सारी चीज़ें थीं। लेकिन उन तफासील में नहीं जाना है कि उन्होंने क्या ख्वाब देखा, मकसद क्या था। मकसद ये है कि हम भी ख्वाब देखते हैं, आप भी ख्वाब देखते हैं। ये ख्वाब है क्या? ताबीर ख्वाब भी जनाब यूसुफ ने बताई, जब कैद खाने में थे दो अफराद ने कहा कि हम ऐसा ऐसा ख्वाब देख रहे हैं, तो दोनों से बताया उसके ख्वाब की ताबीर कि कल तुम इंशाल्लाह आज़ाद हो जाओगे। और दूसरे ने जब बताया कि मैंने ऐसा ख्वाब देखा है, कहा तुम अनकरीब फांसी तुम्हें दी जाएगी और जानवर जो है तुम्हारे मग्ज को खाएंगे। और वो चीज़ें वैसी हुई। अब हम भी ख्वाब देखते हैं, आप भी ख्वाब देखते हैं। अच्छे ख्वाब पैगंबर फरमाते हैं, अच्छे ख्वाब बशारत का, अच्छे अमल कर रहे हैं, ज्यारत कर रहे हैं, हज कर रहे हैं, किसी खारे खैर में हिस्सा ले रहे हैं, मस्जिद बना रहे हैं। पैगंबर फरमाते हैं कि जब अच्छे ख्वाब जिससे मोमिन को खुशखबरी दी जाती है, नबुव्वत के 46 अज्ज़ा में से एक जुज, जो बहुत सारी अच्छाइयाँ दी गईं नबियों को, उसी में ख्वाब के ज़रिए भी उन्हें बशारत दी गई। यानी इसका भी ताल्लुक नबुव्वत से है, बस फ़र्क है। जैसे एक जाहिल का ख्वाब आलिम के ख्वाब के बराबर नहीं हो सकता, वैसे आलिम का ख्वाब किसी नबी के ख्वाब के बराबर नहीं हो सकता। जनाबे इस्माइल और इब्राहिम क्या कहा, वहाँ पे भी कुर्बानी आ रही है कि मैं ख्वाब देख रहा हूँ कि तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ। तो क्या हुआ, वो हुक्म इलाही था। एक दिन देखा, दूसरे दिन देखा, मंजिल यकीन पे पहुँच गए और बेटे को ले जाके ज़िबा किया। ज़िबा करने की जितने शरायत थे सब पूरे किए, लेकिन अल्लाह ने नीयत को देख के बच्चे को बचा लिया और ज़िबह अज़ीम में तब्दील कर दिया। छठे इमाम फरमाते हैं कि अल्लाह की तरफ से मोमिन के लिए खुशखबरी है ख्वाब। जो मोमिन है, साहिब ईमान है, उनके लिए खुशखबरी है। और शैतान की तरफ से खौफ ज़दा ख्वाब होता है, डराने वाला, कि जिससे इंसान डर जाए। फिर फरमाते हैं तीसरी किस्म का ख्वाब जो है, ये उड़ते हुए ख्वाब हैं, जो दिन भर दौड़ते रहे, भागते रहे, वो करते रहे, अब देख रहे हैं कि इस वक्त अलंग में है, जहाँ फला जगह है, इस जगह यहाँ है, ये ख्वाब परेशान। कभी कभी ऐसा होता है, पैगंबर फरमाते हैं जब तक ख्वाब की ताबीर बयान न कर दी जाए। एक रवायत में मिलता है, आपने ख्वाब देखा, ख्वाब देखा, अरे बारिश का सीज़न है, बहुत ढेर सारी मछलियाँ देखी आपने, अब क्या मतलब, नहीं समझ में आ रहा है। अब इसके लिए भी है कि ख्वाब ऐसे साहिब राय से बयान करिए जो उसके सिलसिले में आपको कुछ बयान कर सके। किसी बुज़ुर्ग से बयान करिए तो किसी ने उसकी अच्छी और ताबीर भी अच्छी करना चाहिए। तो अब जो ख्वाब की ताबीर बयान की गई है, बताया गया, उसमें मिला कि अगर आपने ऐसा ख्वाब देखा है कि बहुत ढेर डाली छोटी छोटी मछलियाँ देखी, तो कहा तुम्हारी रिस्क में बहुत जल्दी इजाफा होने वाला है। यहाँ कहते हैं कि जब तक ख्वाब की ताबीर बयान न कर दी जाए, उस वक्त तक इंसान के सर पे वो महव रहती, घूमती रहती। लिहाजा बस उसे किसी दोस्त और साहिब राय के अलावा किसी और के सामने बयान नहीं करना चाहिए। जिसके पास जो है ये चीज़ें हों, उसी से बयान करना चाहिए और अच्छी ताबीर करना चाहिए। फिर छठे इमाम फरमाते हैं कि जब बंदा खुदा की नाफरमानी पर कमर बांध लेता है, अल्लाह का बंदा, ये सारे बंदे बैठे हुए हैं, कभी कभी ऐसा होता है एक तरफ कहीं दिल लग गया कि ये चीज़ तो हासिल करके रहना है, चाहे वो दौलत हो,
चाहे वो इख्तदार हो, चाहे वो मनसब हो, चाहे वो शहवत हो, चाहे जो हो, कि इस चीज़ को मुझे हासिल करके रहना है, उसे गुनाह की कोई परवाह नहीं, बिल्कुल कमर बांध चुका है, हतमी इरादा कर चुका है। तो और खुदा इसकी भलाई चाहता है, ये तो कमर बांध चुका है बुराई की, लेकिन अल्लाह चाहता है कि ये मेरा बंदा नजात पा जाए, तो उसे ख्वाब में ऐसी चीज दिखाता है जो उसे दहला देती है। जहन्नम दिखा दिया, पुले सिरात से गिरना दिखा दिया, अजाब इलाही दिखाया, कहीं पे जलजला आ गया, कहीं से आंधियां आ गई, कि ताकि ये मेरा बंदा डर जाए। ये ख्वाब क्यों आया? ये ख्वाब इसलिए आया कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत कर रहा है, ताकि तुम जो गलत काम का इरादा किए हो, ये अजाब इलाही के ख्वाब को देख के, वहशी जानवर तुम्हारे ऊपर, शेर, चीता, भालू हमला कर रहा है, इसका रीजन ये है। शैतान खौफजदा ख्वाब दिखाता है, लेकिन अल्लाह की तरफ से कब आता है? जब इंसान कोई गलत काम का हतमी इरादा किए होता है, तो फिर अल्लाह इस बंदे को बचाने के लिए ऐसा ख्वाब दिखाता है। फिर फरमाते हैं, सच्चे ख्वाब अल्लाह की तरफ से होते हैं और गलत ख्वाब शैतान लईन की तरफ से होते हैं। 11वें इमाम फरमाते हैं, जो ज्यादा सोता है, अभी रात भर सोए, सुबह उठे, फिर सो गए, फिर दोपहर में खाया, फिर सो गए, कोई टाइम टेबल नहीं, हर वक्त सो ही रहे हैं। 11वें इमाम फरमाते हैं, जो ज्यादा सोएगा वो परेशान ख्वाब देखेगा, कसरत से सोने की वजह से भी परेशानी के ख्वाब आते हैं। कभी कभी लोग कहते हैं हर वक्त जो है वो डराने वाला आ रहा है, ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, ये कभी कभी। कितने असबाब आए? तीन। बहुत ज्यादा सोने से ख्वाब खौफजदा आता है, शैतान की बहकाने की वजह से खौफजदा आता है, और कभी कभी जब हम गलत काम पर अपनी कमर को बांध लेते हैं करने का, कि ये दौलत तो हासिल ही करना है, ये फला की जमीन है इसको तो कब्जा ही कर लेना है, ये माल उससे लिया है इसका तो पैसा ही नहीं देना है, कुछ भी हमने ऐसा इरादा कर दिया जो शरीयत मना करती है, तो अल्लाह फिर खौफ जदा ख्वाब इसलिए दिखाता है कि ये मेरा बंदा है, दुनिया में अगर ऐसा कर देगा तो मुतवातिर अजाब इलाही का शिकार बन जाएगा, लिहाजा बच जाए, ये अल्लाह की तरफ से होता है। तो तीन चीज एक ही है, लेकिन तीन अंदाज से हमारे ऊपर हमला करती है, ये समझना इंसान का काम। फिर आप देखें, जब तक ख्वाब की ताबीर बयान न कर दी जाए, उस वक्त तक वो इंसान के सर पर महवे परवाज रहता है, और जब इसकी ताबीर बयान हो जाती है तो वो वाकई हो के रहता है, यानी वो कभी कभी हकीकत में तब्दील हो के। इसी तरीके से नमाज फज्र के करीब जो ख्वाब देखा जाता है, उसमें हकीकत ज्यादा होती है, वो हकीकत से करीब होता है। फिर फरमाते हैं, जब इंसान ख्वाब में कोई नागवार चीज देखे, तो वो जैसे 12 बजा है, 11 बजा अभी सवेरे सोया, और ख्वाब कोई ऐसा देख लिया जो खौफजदा है, कि हम खुदा न खास्ता गलत काम कर रहे हैं या गलत करने जा रहे हैं, तो इमाम फरमाते हैं कि इसे चाहिए कि करवट बदल के सो जाए। अब उस करवट न सोए, फौरन करवट को बदल के सो जाए, पहलू बदल के सो जाए, जिसके लिए कुरान ने भी सूरह यूनुस में गवाही दी है, लहम युसरन फिल हयात दुनिया, इन्हीं लोगों के वास्ते दुनियावी जिंदगी में भी और आखिरत में भी खुशखबरी है। दुनियावी जिंदगी में खुशखबरी का मतलब वो अच्छे ख्वाब जिन्हें मोमिन देखता है और जिसके जरिए उसे दुनिया में खुशखबरी दी जाती है। ये ख्वाब के जरिए से भी इंसान को बशारत दी जाती है, लेकिन यहां पर ईमान की शर्त है, ईमान की शर्त है,
यानी इन तीन पहलुओं की तरफ हमें तवज्जो करना जरूरी है कि खौफनाक ख्वाब शैतान की तरफ से भी आता है, अगर इब्तिदाए शब में आता है तो हमें करवट बदल लेना चाहिए। दूसरी चीज ये होता है कि जब बंदा पर अल्लाह मेहरबान होता है, इसकी भलाई चाहता है, इसे आखिरत में नजात चाहता है, तो खौफ ज़दा ख्वाब दिखाता है, अजाब का ख्वाब दिखाता है, ताकि मेरा बंदा गुनाहों से बच जाए। नबियों को भी पैगाम पहुंचाया है और मोमिनों के लिए भी बहरहाल ये ख्वाब एक तरह की बशारत है। इसीलिए है हमारे यहाँ कि वजू करके सोया जाए ताकि रात इबादत इलाही में गुजरे और जो कुछ भी हमें फिर मिले उस अल्लाह की तरफ से मिले। लिहाजा यहीं पे बात को तमाम करते हैं, दुआ करते हैं परवरदिगार हम सब को अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा, मज़ारात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, उलमाए अल्लाम के सायों को हमारे सरों पे बाकी फरमा, हम सब को हर साल हज व ज़्यारत की सआदत नसीब फरमा। जो भी मोमिनीन ज़्यारत और हज के लिए गए हैं परवरदिगार उन्हें सही व सालिम अपने वतन वापस पलटा, हाजरीन की दिली हाजात को पूरा फरमा, इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सब को उनके ऐवान अनसार में शुमार फरमा। व तकब्बल मिन्ना इन्नका अंत जज़ाकल्लाह। 5 मिनट हैं और अगर कोई सवाल हो तो बिस्मिल्लाह। आज बहरहाल थोड़ा सा वक्त है अपने पास जी। जी बिस्मिल्लाह, कोई सवाल नहीं माशाल्लाह। जी सर का मसा कैसे करें? सर का मसा करने के लिए ये सर, इस सर को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाएगा। ये जो पेशानी से मिला हुआ हिस्सा है, ये पेशानी है, इस पेशानी से मिले हुए हिस्से के ऊपर लंबाई में कम से कम 1 उंगली के बराबर, चौड़ाई में 3 उंगली, और बेहतर यह है कि पूरे हाथ से इसे ऐसे मसा किया जाए इसे। और मसा करते वक्त ख्याल यह रखना है कि ये आपकी उंगली, चाहे आप इस तरीके से मसा करें या ऐसे मसा करें या ऐसे मसा करें, ये आपका हाथ यहाँ ना टच हो, ये बाल के नीचे वाली पेशानी के ऊपर आपका हाथ टच ना हो, क्योंकि ये अलग का पानी है। अगर इससे मस हो गया तो फिर आप इससे वजू यानी पैर का मसा नहीं कर सकते हैं, फिर आपको दोबारा वजू करना पड़ेगा। दूसरे ये कि अगर बाल छोटे हैं और इधर से उधर नहीं जाते या पेशानी के ऊपर नहीं आते, पेशानी ढकती नहीं है, तो इसी के ऊपर ऐसे ही हो जाएगा बालों के ऊपर, जैसे इस वक्त हमारे बाल हैं या हमारे करीम भाई बैठे हुए हैं इनके बाल हैं, तो इनको कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन अगर बाल इतने बड़े हैं कि वो अगर हम कंघी करें तो हमारी पेशानी के ऊपर आ जाए और पेशानी बंद हो जाए, तो फिर बालों के ऊपर मसाज सही नहीं है। और फिर बालों को एक साइड में करके जैसे मांग निकालते हैं उसके अंदर फिर वो मसा करना चाहिए। अब चाहे जहां पर आप मांग निकाले हुए हैं थोड़ा साइड में कर लें या बीच में कर लें, जिस तरीके से भी करें काफ़ी है। और बस इतना ख्याल रखें कि बहुत से लोग बिल्कुल एकदम साइड में यहाँ पे करते हैं, ये गलत है, क्योंकि यहाँ से जो आप मसा कर रहे हैं यहाँ से बिल्कुल एकदम किनारे, ये पेशानी नहीं है। जबकि हुक्म ये है कि पेशानी से मिला हुआ जो सर का हिस्सा है, ये कपाट, इससे जो मिला हुआ सर का हिस्सा है इसके ऊपर आपको मसा करना है। लिहाजा बिल्कुल एकदम किनारे ना करें, जो हाँ अगर बिल्कुल साइड में इधर उधर कर सकते हैं या बीच में, अगर छोटे बाल हैं तो चाहे आप 3 उंगलियों से या 1 उंगली से मसा कर लें, बेहतर यह है कि आप पूरा हाथ रखकर इस तरीके से खींच लें। 1 मिनट जी बताइए। हाँ क्या जी? अगर बारिश हो रही हो तो फिर आपको बाल पहले सुखाने पड़ेंगे, इसलिए कि इतना अगर बाल गीले हैं कि जिसके ऊपर ये पानी गालिब आ जाता है तो फिर सही नहीं होगा।
मसा, आपको पहले बाल सुखाना होंगे, यानी बाल का मतलब सर का वो हिस्सा कि जहां के ऊपर आप मसा कर रहे हैं, कम से कम ये वुजू वाला पानी उस पानी के ऊपर उस तरीकों पर गालिब आ जाए, आपको महसूस हो कि हाँ ये जो हमने मसा किया है मसलन ये पानी उसके ऊपर गालिब आ गया है। अगर थोड़ी सी बिल्कुल अगर ना सूखे तो कम से कम इतना हो कि ये पानी उस पर गालिब आ जाए उसके ऊपर जी। और अगर वैसे सर धोया है या बारिश तभी आए तो फौरन उस पर मसा नहीं हो सकता है। अगर सर सजदा छूट जाता है तो उसके लिए हुक्म है कि उस सजदे की कज़ा करे, नमाज के बाद उस सजदे की कज़ा करे और सजदे सहो बजा लाए उसके लिए जी। जी हाँ हाँ आप देखिए इसमें रीजन तो कहीं के ऊपर जिक्र नहीं कि वजह क्या है, लेकिन खुद अगर आप वक्त के लिहाज से देखिए तो वक्त के लिहाज से खुद जो मगरिब में सूरह पढ़ने का एक असर है या सुबह को जो बुलंद आवाज से सूरह के पढ़ने का असर है, शायद वो उस असर ही की बुनियाद के ऊपर हुक्म है कि मगरिब और ऐशा की जो पहली दो रकतें हैं उनमें सूरह बुलंद आवाज से पढ़े जाएं या सुबह को बुलंद आवाज से पढ़ा जाए, और जोहर और असर की जो शुरू की दो रकत है उनमें आहिस्ता से पढ़ा जाए। खुद किताब में या तौज़ुल मसाइल में इसकी कोई वजाहत नहीं है, उसका कोई रीज़न या सबब बयान नहीं हुआ है कि क्यों ऐसा है, लेकिन बहरहाल खुद पढ़ने वाले को अंदाज़ा होता है कि हाँ मगरिब में उसका दिल चाहता है कि बुलंद आवाज़ से पढ़े या सुबह को, और जोहर और असर में उसका दिल चाहता है कि हाँ आहिस्ता से पढ़े, और शायद इसी वजह से फितरी चीज है और शायद यही वजह हो उसके आहिस्ता होने की जी। वक्त जी है हाँ हाँ अगर अगर बैंक गैर मुस्लिम है जिस या जिस तरीके से हम यहाँ बहरहाल मुल्क में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हमारे लिए जो कायदे कानून है उसके लिहाज से अगर बैंक में पैसा रखा है और उसका जो ब्याज आ रहा है तो आपने अगर कोई शर्त नहीं लगाई है तो उसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। शर्त का मतलब खुद आपने कोई शर्त ना लगाई हो कि हाँ हम इतना लेंगे या इतना देंगे, बैंक आपको बैंक ने खुद कायदा बनाया हुआ है कि हमारे यहाँ मसलन इतना अगर होगा तो हम परसेंटेज के लिहाज से उसको इतने परसेंट देंगे, आपने कबूल कर लिया कोई बात नहीं, कोई हर्ज नहीं अगर वो दे रहा है। उस परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है महबूद इस कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, गुनाहों को माफ़ फरमा, मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़हूर में ताजील फरमा। आप हज़रात से गुजारिश है कि एक मरतबा सूरह हम तिलावत फरमा कर इस दर्स में जो हजरात मौजूद हैं उनके मरहूमीन और वो तमाम मोमिनीन जो आज हमारे दरमियान में नहीं हैं उनकी अरवाह को बख्श दें।